अस्सलाम वालेकुम। ये देखें, ये रैबिट है और बहुत बैड सीन हो गया। आज हमारी केटी जो है ना, वो इसका बेबी पकड़ के लाई। एक हमें नहीं पता था इसने बेबी दिए हैं। बहुत बुरा सीन हुआ। बेचारा बेबी आधा केटी खा चुकी थी। फिर हमने दो को रेस्क्यू करा। वो दो बेचारे ये रहे, बहुत डरेंगे दोनों। तो इन दो को तो रेस्क्यू कर लिया है। अब ये जो मामा है, क्या करें, इनको छोड़ थोड़ी सकते हैं, वरना केटी फिर पकड़ लेगी आके। अब इनके लिए प्रॉपर शेल्टर बनाएंगे, यानी कि प्रॉपर होम बनाएंगे। देखें